अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो न्यू पेयर के बारे में है। मैंने एक न्यू पेयर परचेज़ किया है बजीज़ का। तो मैंने आपको यही दिखाने के लिए पेयर परचेज़ किया है कि माशाल्लाह मेरे पास काफ़ी अच्छी ब्रीड आ रही है। और आप जो है शुरू में क्या करें और किस तरह बजीज़ लाएँ, किस तरह रखें, उनको दाना किस हिसाब का देना है और कैसे देना है, एडिक क्या हिसाब से देनी है। तो इसी वजह से मैंने ये पेयर लाया है। तो मैं आपको पेयर दिखाता हूँ। अभी तक मैंने वो पेयर डाला नहीं है, तो वो पेयर इधर है। तो चलो मैं इसे निकालता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है वो पेयर, माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत है। ये जो वाइट वाली है ये फीमेल है, वो जो दूसरा है ग्रीन कलर का ये मेल है। तो अभी मैं आपको बाहर निकाल कर दिखाता हूँ। माशाल्लाह इनका साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। ये मैंने पेयर परचेज़ किया है 450 रुपये का दुकान वाले से। तो ठीक है, तो उसमें आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है फीमेल, माशाल्लाह फुल एडल्ट है। रंग देखें, ये रेडी फॉर ब्रीड है। इसका साइज़ कुछ ख़ास नहीं है, मतलब आम बजीज़ जैसा है। तो देखें, ये कंफर्म फीमेल है। तो माशाल्लाह कलर इसका काफ़ी प्यारा है। मैं इसके कलर की वजह से लाया हूँ। इसका साइज़ कुछ ख़ास नहीं है, लेकिन इसका कलर बहुत अच्छा है। तो इसे छोड़ते हैं और अभी मेल को पकड़ते हैं। इसके लिए मैंने ये केस सिलेक्ट किया है। तो इसकी फ्लाइंग भी माशाल्लाह अच्छी है। माशाल्लाह इसका आप कलर चेक करें, माशाल्लाह वेरी गुड। वाइट, ये जो वाइट वाले होते हैं इनमें तकरीबन सब में ही कलर ऐसे होते हैं, काफ़ी अच्छे कलर। मुझे ये कलर बहुत पसंद है। तो ठीक है बस, तो अभी मैं आपको मेल निकाल के दिखाता हूँ। ये लगा हुआ जोड़ा है, काफ़ी अच्छा जोड़ा है। तो फ्रेंड्स, ये है मेल, काफ़ी हाँफ रहा है क्योंकि जब से मैंने लाया है तो इसे कुछ पानी वानी नहीं दिया हुआ। अब दुकान वाले भी ऐसे ही होते हैं कि पानी वानी डालना भूल जाते हैं और काफ़ी जुल्म करते हैं आप तोतों के साथ। तो इसका माशाल्लाह साइज़ देखें, मेरे हाथ से भी बड़ा है। तो इसे इसकी फ़ीमेल के पास छोड़ते हैं। माशाल्लाह ये भी काफ़ी अच्छा है, इसका साइज़ भी अच्छा है। इसको मैंने साइज़ की वजह से परचेज़ किया है। तो ठीक है, इसको मैं फ़ीमेल के साथ छोड़ता हूँ। और जोड़ा पता करने का असल तरीका यही होता है कि फ़ीमेल को मेल से अलग कर लो, मतलब दोनों को अलग करो। थोड़े टाइम के बाद उनको जब एक साथ छोड़ेंगे तो वो चोंच मिलाने लगेंगे एकदम से। तो तब पता चलता है कि जोड़ा लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ। तो ठीक है, मैं भी छोड़ता हूँ, देखते हैं कि ये चोंच मिलाते हैं या नहीं। अगर चोंच मिलाते हैं तो जोड़ा लगा हुआ है, नहीं तो नहीं है। ठीक है वो, तो मैं इसे अभी इसके अंदर छोड़ता हूँ। तो ये है मेल या तो ये हैं। तो ये है पेयर। अब नए पेयर के लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें यही करना चाहिए कि जब हम इसे लाएं तो इसे पूरा हफ़्ता, शुरू का जो पूरा हफ़्ता है उसे हम एडिक दें। इसे मैं पूरा हफ़्ता एडिक दूंगा और पानी कोई भी नहीं पिलाऊंगा। रात को निकाल लेना है, सुबह डालना है, एडिक डालनी है। फिर शाम को निकाल लेना है, फिर सुबह डालना है, एडिक डालनी है। मतलब कि पूरे 7 दिन इन्हें एडिक डालनी है। आज जुम्मे का दिन है, कल हफ्ता है। तो ठीक है व्यूअर्स, ये है वो पेयर। तो इससे पूरा हफ्ता ही एडिक डालनी है। शुरू का हफ्ता एडिक डालनी है और उसके बाद फिर रूटीन पे, जैसे बाकी बजीज़ हफ्ते में 2 बार एडिक डालते हैं तो इन्हें भी हफ्ते में 2 बार ही एडिक डालेंगे। तो ठीक है, ये अभी मैंने लाए हैं तो मुझसे डरेंगे। ये देखिए, जहाँ मैं जा रहा हूँ वहाँ से हो रहा है। तो ठीक है व्यूअर्स, इस
इसे आपने पूरा हफ्ता, शुरू का जो हफ्ता है उसे आप एडिक डालना है, दाना वही डालना है जो बाकी बजीज को डालना है। पूरा हफ्ता जब आप इसे एडिक डालेंगे तो ये काफ़ी, अगर ये कहीं से आए होंगे जिनके पास अंडे नहीं कर रहे और जिनके पास एग्स की फर्टिलिटी नहीं होती, वो जो लगा हुआ पेयर होता है, तो वो इसीलिए भेज देते हैं कि ये अंडे नहीं कर रहा, अंडे कर रहा है तो बच्चे नहीं निकाल रहा। तो ठीक है व्यूअर्स, और हफ्ते के बाद इसे एडिक देनी है, पूरा हफ्ता एडिक देनी है। हफ्ते के बाद उसके बाद रूटीन हफ्ते में 2 बार देनी है एडिक। और दूसरी बात ये है कि इसे 1 महीना आप मटकी नहीं लगाएं। शुरू का जो 1 महीना है आपने लाया है, 1 महीने से आप मटकी नहीं लगाएं, तो आप मटकी बिल्कुल भी नहीं लगाएं। 1 महीना गुजर जाए उसके बाद मटकी लगाएं, इंशाल्लाह से आपसे डायरेक्ट ब्रीड कर जाएंगे। वो अचानक से बस जाएंगे और ब्रीड हो जाएगी। तो ठीक है व्यूअर्स, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।